अस्सलाम वालेकुम। अब हम स्टार्ट करते हैं गैटन के चैप्टर नंबर 23 पार्ट 2, जिसमें हम हार्ट वाल से रिलेटेड डिजीज़ को पढ़ेंगे, जिनमें सबसे पहले है रूमेटिक वाल्वुलाइटिस। हमने पहले पढ़ा था कि रूमेटिक फीवर एक ऑटो इम्यून डिजीज़ है। ये होता किस वजह से है? ग्रुप 1 हीमोलाइटिक स्ट्रेप्टोकोकाई बैक्टीरिया की वजह से होते हैं। ये बैक्टीरिया क्या करते हैं? ये हमारे पास स्ट्रेप्टोकोकल टॉक्सिन को रिलीज़ करते हैं। इस टॉक्सिन, ये जो टॉक्सिन है, ये आमतौर पर हमारे पास सोर थ्रोट, स्कारलेट फीवर और मिडल इन्फेक्शन कराता है। लेकिन जब जिस्म हमारा इसके ख़िलाफ़ एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करता है, वो एंटीबॉडीज़ हमारे जिस्म के ख़िलाफ़ भी एक्ट करना शुरू कर देती हैं। क्यों? क्योंकि जो एंटीजन जिसके ख़िलाफ़ ये एंटीबॉडीज़ बनी है, वही एंटीजन हमारे कुछ जिस्म के पार्ट्स में मौजूद है, जैसे कि हार्ट वाल्व्स और जॉइंट्स वगैरह। तो ये एंटीबॉडीज़ हार्ट वाल्व्स के ख़िलाफ़ भी एक्ट करना शुरू कर देंगी, और ये एंटीबॉडीज़ इतनी हार्मफुल होंगी कि जब तक कि ये परसिस्ट करेंगी उस वक्त तक ये हार्मफुल रहेंगी, और इनका नॉर्मल जो ब्लड में रहने का परसिस्टिंग टाइम है वो 1 ईयर और मोर है। तो इतनी ज़्यादा ये डैमेजिंग है। तो होगा क्या कि हार्ट वाल्व्स के जो एजेस है उनमें हेमरेजिक फिब्रिल्स लेजेंस प्रोड्यूस कर देंगी, जिससे सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट हमारे कौन से वाल्व्स होंगे? मिट्रल वाल्व और एओर्टिक वाल्व, जो यानी कि लेफ़्ट पार्ट के जो हार्ट के वाल्व्स हैं वो सबसे ज़्यादा डैमेज होंगे। क्यों? क्योंकि सबसे ज़्यादा प्रेशर जो हमारा होता है वो लेफ़्ट साइड पे होता है। लेफ़्ट वेंट्रिकल सबसे ज़्यादा प्रेशर प्रोड्यूस करता है, जिसकी वजह से लेफ़्ट साइड पे हमारा सबसे ज़्यादा डैमेज होगा। राइट साइड पे जो हमारा ये पल्मोनिक वाल्व है और दूसरा ट्राइकस्पिड वाल्व है, वो बहुत ही से कम डैमेज होंगे। और दूसरा वो यहाँ पर बता रहा है कि इस वाल्व से 2 किस्म के डैमेज हो सकते हैं। या तो ये होगा कि वो वाल्व के जो एजेस हैं वो दोनों आपस में मिल जाएंगे। वो वाल्व्स आपस में, उनके जो एजेस है वहाँ पर जब स्कार पैदा होगा तो वो फ्यूज़ कर जाएंगे, आपस में फ्यूज़ कर जाएंगे। इस फ्यूजन की वजह से ब्लड फ्लो नहीं कर पाएगा। इसको कहेंगे हम स्टीनोस्ट वाल्व, अ वाल्व इन विच द लीफलेट एडर टू वन अनदर सो एक्सटेंसिवली दैट ब्लड कैन नॉट फ्लो थ्रू इट नॉर्मली सेड टू बी स्टीनोस्ट। और अगर इसके रिवर्स ऐसा हो जाए कि इतना ज़्यादा डैमेज हो जाए वाल में कि वहाँ पर एक परमानेंट होल क्रिएट हो जाए, यानी कि वाल क्लोज हो ही ना पाए, ऐसा अगर उसमें डैमेज हो गया, उसको कहेंगे रिगर्गिटेशन, यानी कि बैक फ्लो ब्लड। जब ब्लड आगे जाएगा तो ब्लड ये वाल का काम क्या था कि वो बैक फ्लो ऑफ ब्लड को रोकेगा। जब वो वाल क्लोज नहीं हो पाएगा तो उससे ब्लड का बैक फ्लो होना शुरू हो जाएगा। ये देखें, ये हमारे पास स्टीनोस वाल है, इसमें स्टीनोसिस हो चुकी है। अब इसमें एक छोटा सा होल बाकी रह गया और बाकी परमानेंटली क्लोज हो चुका है। और दूसरा यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर रिगर्गिटेशन होगी, यानी कि ये वाल क्लोज ही नहीं हो पाएगा, जिसकी वजह से ब्लड का बैक फ्लो होना शुरू हो जाएगा। अब हम देखते हैं कि एजिंग के साथ एओर्टिक वाल पर क्या जो असरात पैदा हो रहे हैं। जैसे जैसे एजिंग बढ़ती जाएगी तो हमारे पास एओर्टिक वाल की स्टेनोसिस शुरू हो जाएगी। क्यों? क्योंकि वो थिकन होना शुरू हो जाएगा, कैल्सिफिक होना शुरू हो जाएगा और स्टिफर हो जाएगा, जिसकी वजह से एओर्टिक वाल की स्टेनोसिस हो जाएगी। उसका जो वाल था वो क्लोज़ हो जाएगा। इसको हम कहेंगे सिनाइल कैल्सिफिक एओर्टिक वाल स्टेनोसिस। जब ये स्टेनोसिस हमारे पास हो जाएगी तो हमारे पास जो लेफ़्ट वेंट्रिकल है वो ब्लड फ़्लो आसानी से नहीं कर पाएगा, आगे ब्लड की डिलीवरी नहीं होगा। तो लेफ़्ट वेंट्रिकल हमारे पास क्या करेगा? वो कंसेंट्रिक हाइपरट्रोफी में चला जाएगा। क्या करेगा कि वो हाइपरट्रोफिक हो जाएगा। वो हाइपरट्रोफी हो जाएगा जिसकी वजह से वो एक ग्रेट फोर्स के साथ इस स्मॉल से होल से ज़्यादा ब्लड फ्लो करवा सके। इतना ज़्यादा हाइपरट्रोफिक हो जाएगा कि ये 75 से 100 मिलीमीटर ऑफ मरकरी तक का प्रेशर एक्सर्ट कर सकता है। इतने प्रेशर के साथ जब एक स्मॉल होल से भी ब्लड फ्लो करवाएगा तो अच्छा खासा ब्लड फ्लो हो जाएगा, ताकि आगे आगे जो बॉडी में है वो नॉर्मल ब्लड की डिलीवरी हो सके। लेकिन इसके साथ जब ये हाइपरट्रोफिक हो जाएगा तो इस 2 नेगेटिव असरात इस पर मरतब होंगे। वो क्या होगा? एक तो जब इसकी जो मैस है वो इंक्रीज़ हो चुका है। जब इसका मैस इंक्रीज़ हो, ये तो मैस तो इंक्रीज़ हो गया, लेकिन जो हमारे पास कोरोनरी आर्टरी है वो तो इंक्रीज़ नहीं ना हुई, जिसकी वजह से इसको पूरी ब्लड डिलीवरी नहीं हो पाएगी, पूरी ब्लड सप्लाई नहीं होगी। तो इसका स्कीमा शुरू हो जाएगा लेफ़्ट वेंट्रिकल का। दूसरा ये है कि जब इसका मैस इंक्रीज़ होगा तो जो इसके अंदर मौजूद है माइक्रोवेसिकल्स वो भी कंप्रेस होना शुरू हो जाएगी। तीसरी वजह जो हमारे पास वो ये है कि जब सिस्टली होगी, जब ये वेंट्रिकल कंट्रैक्ट करेगा तो जो माइक्रो वेसल थी वो मज़ीद इसके अंदर कंप्रेस हो जाएगी, जिसकी वजह से इसको जो ब्लड सप्लाई है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। क्या होगा? हमारे पास एक तो कोरोनरी आर्टरी जो है वो है ही लेस, ये ज़्यादा मसल ज़्यादा हो गया, वेसल्स हमारे पास कम है तो इसको ब्लड सप्लाई कम होगी।
दूसरा ये है कि मैस इंक्रीज़ हो गया, माइक्रो वेसल्स है वो बेचारी वो इतने ज़्यादा मैस के अंदर कंप्रेस हो जाएगी, वो पूरा ब्लड सप्लाई नहीं कर पाएंगी। तीसरी वजह क्या है, जब सिस्टली होगी, जब हमारे पास सिस्टली होगी, जब ये वेंट्रिकल कंप्रेस करेगा, ये कंट्रैक्ट करेगा, तो क्या होगा, फर्दर कंप्रेशन करा देगा उन माइक्रो वेसल्स की। इसकी वजह से क्या होगा कि इस लेफ़्ट वेंट्रिकल की स्कीमें शुरू हो जाएगा और ये वक्त के साथ ये डाई करना शुरू हो जाएगा, जिसकी वजह से हमारा जो कुछ वक्त के लिए तो ये हाइपरट्रॉफी होके नॉर्मल ब्लड सप्लाई कर पाएगा, लेकिन उसके बाद क्या होगा कि आहिस्ता आहिस्ता ये डाई करना शुरू कर पाएगा और स्टेनोसिस की वजह से अल्टीमेटली डेथ हो जाएगी। तो हम ये कह सकते हैं कि एओर्टिक वाल्व की जो स्टेनोसिस है उसके असरात क्या क्या है, उसकी सिम्टम्स क्या क्या है। एक तो ये है कि एक्सर्शन रिलेटेड एंजाइना, जब भी वो कोई एक्सरसाइज करना शुरू करेगा तो क्या होगा कि एंजाइना यानी कि चेस्ट पेन होना शुरू हो जाएगी, एक्सर्शन रिलेटेड एंजाइना हो जाएगा। दूसरा क्या होगा, रिड्यूस एक्सरसाइज टॉलरेंस, वो हल्की सी भी एक्सरसाइज को टॉलरेट नहीं कर पाएगा। जैसे एक्सरसाइज बढ़ेगी, हाइपरट्रॉफिक जो हमारे पास वेंट्रिकल वो पहले ही है बहुत ज़्यादा अपनी सारी फोर्स लगा चुका, वो मज़ीद ब्लड फ्लो को नहीं बढ़ा सकता। तो थोड़ी सी भी ज़्यादा एक्सरसाइज बढ़ेगी तो ब्लड सप्लाई जो कि नीडेड हाई मेटाबॉलिज्म के लिए वो सप्लाई नहीं कर पाएगा। और तीसरा क्या है, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर हो जाएगा और शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, यानी कि वो पूरी ऑक्सीजन डिलीवरी नहीं हो रही, पूरा ब्लड आगे नहीं जा रहा, तो जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, जिसको हम डिस्पेनिया भी। अब हम देखेंगे हार्ट मर्मर्स को। हार्ट मर्मर्स ड्यू टू वाल्वुलेशंस, जो भी हमारे पास एब नॉर्मल साउंड प्रोड्यूस होती है हार्ट में, उसको हम कहते हैं हार्ट मर्मर्स। 4 तरह के हमारे पास यहाँ पर हार्ट मर्मर्स उन्होंने दिए हुए हैं। सबसे पहला है सिस्टोलिक मर्मर ऑफ एओर्टिक स्टेनोसिस, जब हमारे पास एओर्टा की स्टेनोसिस शुरू हो जाएगी, यानी कि ये वाल परमानेंटली क्लोज हो जाएगा, एक बिल्कुल नैरो ओपनिंग रह जाएगी, तो हमारे पास क्या होगा कि जो लेफ़्ट वेंट्रिकल है ये इसकी हाइपरट्रॉफिक, हम देख चुके थे कि इसकी हाइपरट्रॉफी शुरू हो जाएगी। ये एक ग्रेट फोर्स के साथ तकरीबन 300 मिलीमीटर ऑफ मरकरी के साथ, इतनी फोर्स के साथ जब इस छोटे से होल से ब्लड को पास करवाएगा, तो क्या होगा, ये होल जो है स्मॉल होल, ये एज अ नोज़ल एक्ट करेगा और ये यहाँ पर ऐसे एओर्टा की वॉल्स पे एक स्ट्रॉन्ग फोर्स लगाएगा इस स्मॉल होल से 300 मिलीमीटर मरकरी, इतना ज़्यादा प्रेशर जब पास करेगा तो ये एओर्टा की वॉल्स पर एक स्ट्रॉन्ग प्रेशर लगाएगा, जिसकी वजह से इसमें वाइब्रेशन पैदा होगी, एओर्टा में वाइब्रेशन पैदा होगी। इसको हम कहेंगे एओर्टिक वाल्व स्टेनोसिस की वजह से जो ये हमारे पास साउंड प्रोड्यूस हुई है, इसको कहेंगे हम सिस्टलिक मर्मर ऑफ एओर्टिक स्टेनोसिस, क्योंकि ये सिस्टली के दौरान शुरू हुई जब वेंट्रिकल हमारे पास कंट्रैक्ट कर रहा था। अगर हम इसका ग्राफ देखें तो ये देखिए हमारे पास ये एओर्टिक स्टेनोसिस है, इसका ये देखें पूरी सिस्टली के दौरान एक स्ट्रॉन्ग साउंड प्रोड्यूस हुई है। और इसी तरह जब हम देखें, और ये साउंड इतनी स्ट्रॉन्ग है कि आप पेशेंट से कई फीट दूर खड़े होकर भी ये आवाज़ सुन सकते हैं। और दूसरा उसने थ्रिल का बताया हुआ है कि उसकी लोअर नेक या अपर चेस्ट पर आप हैंड के साथ भी इसको पाल्पेट कर सकते हैं। दूसरी जो एब नॉर्मल साउंड या मर्मर है उसको कहते हैं हम डायस्टोलिक मर्मर ऑफ एओर्टिक रिगर्गिटेशन का हमने पढ़ा था कि वो है कि एक वाल जो परमानेंटली ओपन हो जाए, वाल जब परमानेंटली ओपन हो जाएगा तो उसमें से जब ये एओर्टा इसमें ब्लड फ्लो करवाएगा तो होना तो ये चाहिए था कि जब ब्लड एओर्टा में आ गया तो ये वाल्व क्लोज़ हो जाए और ब्लड को वापस ना आने दे, लेकिन चूँकि वाल्व तो परमानेंटली ओपन है तो होगा क्या कि ये ब्लड यहाँ से वापस आना शुरू हो जाए, क्योंकि एओर्टा में काफ़ी ज़्यादा प्रेशर हो चुका है। वेंट्रिकल सारा ब्लड जो अपना है वो आगे डिलीवर कर चुकी है, इसके डायस्टली है, तो ये सारा ब्लड इसके डायस्टली के दौरान वापस आना शुरू होगा, सारा नहीं ज़्यादातर ब्लड इससे वापस आएगा। तो इस वेंट्रिकल में भी एक साउंड प्रोड्यूस होगी, जब वेंट्रिकल की दीवारों से टकराएगा, वेंट्रिकल की वॉल्स में वाइब्रेशन पैदा होगी, जिसकी वजह से साउंड पैदा होगी। इस साउंड को हम कहेंगे डायस्टलिक मर्मर ऑफ एओर्टिक रिगर्गिटेशन। ये हमारे पास कहा गया एओर्टिक रिगर्गिटेशन, ये हमारे पास डायस्टली के दौरान प्रोड्यूस हुई है। ये उसके मुकाबले में एक फीबल साउंड है, लेकिन फिर भी स्टेथोस्कोप के ज़रिए हम इसको सुन सकते हैं। ये हमारे पास सिस्टली के दौरान थी और ये हमारे पास डायस्टली के दौरान है। एओर्टिक रिगर्गिटेशन डायस्टली के दौरान है और एओर्टिक स्टेनोसिस हमारे पास जो है वो सिस्टली के दौरान है। अब हम देखते हैं सिस्टोलिक मर्मर ऑफ मिट्रल रिगर्गिटेशन। जब मिट्रल वाल में रिगर्गिटेशन बैक फ्लो ब्लड होगा तो उससे जो मर्मर प्रोड्यूस होगी उसको हम देख लेते हैं।
ये हमारे पास लेफ़्ट आर्टरियम था और ये हमारे पास लेफ़्ट वेंट्रिकल था। जब ये वाल जो है ये परमानेंटली ओपन हो जाएगा, जब ये वाल परमानेंटली ओपन होगा तो क्या होगा कि जब ये वेंट्रिकल कंट्रैक्ट करेगी, जब सिस्टली के दौरान ये वेंट्रिकल कंट्रैक्ट करेगी, तो होना तो ये चाहिए था कि ये वाल क्लोज़ हो जाए और सारा ब्लड एओर्टा में चला जाए, लेकिन चूँकि अब मिट्रल रिगर्गिटेशन के दौरान ये वाल परमानेंटली ओपन है, तो इसकी सिस्टली के दौरान ये सारा ब्लड लेफ़्ट आर्टरियम में वापस चला जाएगा और इस लेफ़्ट आर्टरियम में जाकर वाइब्रेशन प्रोड्यूस करवाएगा और इस लेफ़्ट आर्टरियम में एक साउंड प्रोड्यूस होगी जिसको हम कहेंगे सिस्टलिक मर्मर ऑफ मिट्रल रिगर्गिटेशन। लेकिन चूंकि हमारे पास अगर हम हार्ट की एनाटॉमिकल पोजीशन को देखें तो लेफ़्ट आर्टरियम हमारे पास बॉडी के अंदर वाले साइड पे है, चेस्ट से ऑपोजिट साइड पे है, बैकवर्ड वाली साइड पे बैकवर्ड है, जिसकी वजह से इसकी साउंड को हम इजीली नहीं सुन सकते। इसकी जो वाइब्रेशन है वो ज़ाहिर है ब्लड तो ये हार्ट तो सारा एक ही मिला हुआ, इसकी वाइब्रेशन लेफ़्ट वेंट्रिकल भी तक भी जाएगी और इसके एपेक्स तक भी जाएगी और एपेक्स चेस्ट के सबसे ज़्यादा करीब है। तो इस वाइब्रेशन ओरिजिनेट तो इसमें हो रही है, जो लेफ़्ट आर्टरियम है ओरिजिनेट तो साउंड इसमें हो रही है, लेकिन उसकी वाइब्रेशन एपेक्स तक जाएगी और एपेक्स के ज़रिए ही हम स्टेथोस्कोप से इस मिट्रल रिगर्गिटेशन को सुन सकते हैं। अब हम देखें यहाँ पर अगर हम ग्राफ में देखें तो जो मिट्रल रिगर्गिटेशन है इसकी भी एक फीबल सी साउंड सिस्टली के दौरान में यहाँ पर एक फीबल सी साउंड प्रोड्यूस हो रही है मिट्रल रिगर्गिटेशन की। अब हम देखते हैं मिट्रल स्टीनोसिस को। मिट्रल स्टीनोसिस की वजह से जो डायस्टलिक मर्मर प्रोड्यूस हो रही है, अब हम इसको देखते हैं। हमें पता है कि यहाँ पर हमारे पास जो लेफ़्ट आर्टरियम और लेफ़्ट वेंट्रिकल के दरमियान में एक जो हमारे पास वॉल मौजूद है, अगर इसकी स्टीनोसिस हो जाए यानी कि ये परमानेंटली क्लोज़ हो जाए, यानी कि इसके अंदर एक बिल्कुल स्मॉल होल ही बाकी रह जाए, बाकी परमानेंटली पूरा होल ही क्लोज़ हो जाए, तो ये लेफ़्ट वेंट्रिकल पूरे प्रेशर के साथ जब इस लेफ़्ट वेंट्रिकल के अंदर ब्लड को इस तरह नोज़ल, एक ये छोटा सा जो नोज़ल था इसके ज़रिए से जब ब्लड फ्लो करवाएगी, तो ये ब्लड एक बहुत प्रेशर के साथ जब लेफ़्ट वेंट्रिकल की वॉल से टकराएगा तो लेफ़्ट वेंट्रिकल में एक वॉइस प्रोड्यूस होगी। जिस तरह के हमने ये देखा था कि जब एओर्टा के वाल की स्टीनोसिस हुई थी, तो जब यहाँ से एक नोज़ल के ज़रिए ब्लड गया था तो एओर्टा की वाल्स के साथ उसने टकरा के यहाँ पर वाइब्रेशन प्रोड्यूस करवाई थी। इसी तरह इस वाल की जब स्टीनोसिस होगी तो जब लेफ़्ट आर्टरियम कंट्रैक्ट करेगा तो लेफ़्ट वेंट्रिकल में प्रेशर के साथ ब्लड जाएगा और इसमें वाइब्रेशन प्रोड्यूस करवा देगा। लेकिन हमारे पास ये गाइडलाइन लिखती है कि जो लेफ़्ट आर्टरियम है वो 30 मिलीमीटर मरकरी से ज़्यादा फोर्स नहीं लगा सकती। जो वेंट्रिकल था हमारे पास, वेंट्रिकल ने तो 300 मिलीमीटर मरकरी तक फोर्स लगा दी थी एओर्टा में वाइब्रेशन के लिए, इस स्टीनोसिस को पास करने के लिए। लेकिन जो हमारे पास लेफ़्ट आर्टरियम वो इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, वो मैक्सिमम 30 मिलीमीटर मरकरी तक ही प्रेशर को बढ़ा सकती है, जिसकी वजह से ये इतना ज़्यादा कोई प्रेशर एग्जर्ट नहीं करवा पाएगी और इतनी ज़्यादा कोई वॉइस प्रोड्यूस नहीं करवा पाएगी। दूसरी बात ये है कि हमारे पास जो ये मिट्रल स्टीनोसिस की वजह से जो वॉइस प्रोड्यूस हुई है वो डायस्टली के शुरू वाले पार्ट में हमें नज़र नहीं आ रही। इसकी वजह क्या है कि जब पहले थोड़ा सा ब्लड जब आएगा लेफ़्ट आर्टरियम से, थोड़ा सा ब्लड जब इसमें लेफ़्ट वेंट्रिकल में आएगा, वो इतना कोई ख़ास वो वाइब्रेशन नहीं करवा पाएगा, क्योंकि इतनी तो उसमें इलास्टिसिटी होगी लेफ़्ट वेंट्रिकल में, इतना तो वो होता है कि उसको अकोमोडेट कर सके। लेकिन जब प्रेशर बढ़ गया, काफ़ी ब्लड आ चुका, उसके बाद मज़ीद ब्लड को एक स्ट्रॉन्ग फोर्स के साथ लेफ़्ट आर्टरियम लेफ़्ट वेंट्रिकल में फोर्स करेगी, वो प्रोड्यूस कराएगा। इसकी वजह से हमारे पास डायस्टलिम के शुरू में कोई हमें साउंड सुनाई नहीं देगा, बल्कि इसके मिड से स्टार्ट होकर एंड तक ही हमारे पास ये साउंड होगा। और अगर हम देखें, दो बातें हम देख सकते हैं कि एओर्टा की स्टीनोसिस और मिट्रल वाल की रिगर्गिटेशन, ये दोनों सिस्टली के दौरान में प्रोड्यूस होती हैं, एओर्टा की स्टीनोसिस और मिट्रल रिगर्गिटेशन। जबकि यहाँ पर इसी को हम उल्ट कर दें, एओर्टा की रिगर्गिटेशन और मिट्रल वाल की स्टीनोसिस, ये दोनों हमारे पास डायस्टली के दौरान प्रोड्यूस। अब ये हमारे पास जो एओर्टिक स्टीनोसिस हुई थी या एओर्टिक रिगर्गिटेशन हुई थी, इन दोनों की वजह से आगे बॉडी में ब्लड की डिलीवरी कम हो जाएगी। कैसे? जब हमारे पास स्टीनोसिस हुई थी, ये वाल क्लोज हो गया था, उसकी वजह से क्या होगा, ब्लड वैसे ही आगे कम जा रहा है। 75% ब्लड
ब्लड वैसे ही कम जा रहा है। जबकि रिगर्जिटेशन हो गई थी, परमानेंटली वाल्व ओपन हो गया था, तो इसकी वजह से 75% ब्लड बैकवर्ड आ गया था। तो आगे फिर से डिलीवरी ऑक्सीजन की जो और ब्लड की डिलीवरी आगे कम हो गई थी। दोनों सूरतों में बॉडी में ब्लड की डिलीवरी कम हो जाएगी, ब्लड सप्लाई कम हो जाएगी। तो बॉडी अपने आप को कैसे अकोमोडेट करेगी? तो लेफ़्ट वेंट्रिकल की हाइपरट्रोफी हो जाएगी। लेफ़्ट वेंट्रिकल की दो तरह की हाइपरट्रोफी यहाँ पर बताई गई है, एक है इसेंट्रिक और एक है कंसेंट्रिक। जब हमारे पास रिगर्जिटेशन होगी, जब हमारे पास इस एओर्टिक वाल्व की रिगर्जिटेशन होगी, तो यहाँ से ब्लड बैकवर्ड 75% ब्लड जो इसने आगे सप्लाई किया था वो वापस लेफ़्ट वेंट्रिकल में आ जाएगा। इतना ब्लड आ गया। ऊपर से जब लेफ़्ट आर्टरियम कंट्रैक्ट करेगा तो मज़ीद इसके अंदर ब्लड आ जाएगा। इतना ज़्यादा ब्लड आ गया लेफ़्ट वेंट्रिकल में। इसका जो वॉल्यूम है, डायमीटर, वो तो थोड़ा सा है। ये इसको कैसे अकोमोडेट करेगा? ये लेफ़्ट वेंट्रिकल अपने डायमीटर को बढ़ा देगा। ये लेफ़्ट वेंट्रिकल अपने डायमीटर को बढ़ा देगा ताकि इतना ज़्यादा ब्लड को अकोमोडेट कर सके। इसकी वजह से इसकी 4 to 5x 4 से 5 गुना तक इसकी कैपेसिटी बढ़ जाएगी ब्लड को अकोमोडेट करने की। ये यहाँ पर देखें कि इसकी जो वाल्व है वो तो सेम ही रही है, वाल्व की थिकनेस तो सेम ही रही है, लेकिन इसके अंदर का डायमीटर इंक्रीज़ हो गया। ये लेफ़्ट वेंट्रिकल डायलेट कर गया। 4 से 5 गुना तक इसकी जो ब्लड रिटेनिंग कैपेसिटी है वो बढ़ गई। इसको कहेंगे हम इसेंट्रिक लेफ़्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी। जो दूसरी हमारे पास हाइपरट्रोफी है वो है कंसेंट्रिक हाइपरट्रोफी। जब हमारे पास ये वाल्व क्लोज़ हो गया था, इसकी स्टीनोसिस हो गई थी, तो लेफ़्ट वेंट्रिकल को एक स्ट्रॉन्ग फोर्स के साथ ब्लड को पुश करना पड़ रहा था। जबकि वाल्व हमारे पास क्लोज़ है, छोटा सा होल है, इससे ज़्यादा ब्लड सप्लाई करना पड़ रहा है लेफ़्ट वेंट्रिकल को। ये क्या करेगा? अपनी वाल्व की थिकनेस को बढ़ा देगा। इसको हम कहेंगे कंसेंट्रिक हाइपरट्रोफी। ये इस हाइपरट्रोफी की वजह से 400 मिलीमीटर ऑफ मरकरी तक प्रेशर एक्सर्ट कर सकता है। ये हमारे पास दो उसने बताया गया है कि दो तरह से ये लेफ़्ट वेंट्रिकल अपने आप को दोनों डिजीज में अकोमोडेट कर लेगा। तीसरी चीज़ जो होगी वो ये होगा कि ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज़ हो जाएगा। जब हमारे पास एओर्टिक स्टीनोसिस होगी या रिगर्जिटेशन होगी तो क्या होगा? ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज़ हो जाएगा। क्यों ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज़ होगा? एक तो आर्टरियल प्रेशर हमारे पास कम हो गया, जिसकी वजह से रिफ्लेक्स जाएगा और वो ब्लड के वॉल्यूम को बढ़ा देगा। दूसरा, हार्मोनल चेंजेस और नर्व रिफ्लेक्सेस खुद ही क्या करेंगे? इस डिक्रीज़ प्रेशर की वजह से ब्लड के वॉल्यूम को इंक्रीज़ करवा देंगे। कैसे इंक्रीज़ करवा देंगे? कि रीनल आउटपुट को, यूरिन जो हमारे पास ब्लड लॉस, वो वाटर लॉस हो रहा था यूरिन में, उसकी जो लॉस को कम करवा देंगे। उसकी रीअब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगी और एक्सक्रीशन कम होगी। और हमारे पास साल्ट्स की एक्सक्रीशन को भी ये जो रिफ्लेक्सेस हैं ये रोक देंगे, जिसकी वजह से हमारे पास ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज़ हो जाएगा। ज़्यादा ब्लड वेंट्रिकल में आएगा और ये ज़्यादा कंट्रैक्ट करेगा, ज़्यादा आगे ब्लड फ्लो करने में इसको मदद मिलेगी, जिसकी वजह से बॉडी को तकरीबन नॉर्मल ब्लड फ्लो हो जाएगा। तीसरी चीज़, चूँकि हमारे पास जब ये एओर्टिक स्टीनोसिस होती थी या रिगर्जिटेशन हो गई थी तो बॉडी को लो ब्लड सप्लाई मिल रही थी, जिसकी वजह से बॉडी में हाइपोक्सिया हो गया था। अब जब हाइपोक्सिया होता है तो हमारे पास किडनी एक प्रोटीन रिलीज़ करती है। उस प्रोटीन का नाम है एरिथ्रोपोइटिन। वो प्रोटीन जाकर हमारे पास हिमेटोपोटिक स्टेम सेल्स में जाकर रेड ब्लड सेल्स की प्रोडक्शन भी स्टार्ट कर देगी। तो हमारे पास रेड ब्लड सेल्स का भी वॉल्यूम बढ़ जाएगा, ब्लड वॉल्यूम बढ़ जाएगा और रेड ब्लड सेल्स भी मज़ीद प्रोड्यूस होना शुरू हो जाएंगे। अब हम देखते हैं कि जो ये हमारे पास ये वेंट्रिकल में जो एट्रोफी हुई थे, जितने भी चेंजेस आए थे, ब्लड फ्लो कम हुआ था, इसके कोरोनरी ब्लड फ्लो पे क्या इफ़ेक्ट प्रोड्यूस हो रहे हैं। ये जब हमारे पास लेफ़्ट वेंट्रिकल की एट्रोफी हो गई है, लेफ़्ट वेंट्रिकल की वॉल की थिकनेस बढ़ गई है, वॉल की थिकनेस तो बढ़ गई है जैसे कि मैंने पीछे जिक्र किया था, लेकिन यहाँ पर कोरोनरी ब्लड वेसल्स तो उस तरह इंक्रीज़ नहीं ना हुई। कोरोनरी ब्लड वेसल्स पहले जितनी ही है, लेकिन ऑक्सीजन की डिमांड यहाँ पर वेंट्रिकल में बढ़ गई है, जिसको वो फुलफ़िल नहीं कर पाएंगे, जिसकी वजह से इसमें इस्कीमिया, ब्लड की डेफिशिएंसी होना शुरू हो जाएगी। एक वजह हो गई। दूसरी वजह ये हो गई यहाँ पर इस्कीमिया होने की कि जब ये वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो जो यहाँ पर कुछ मौजूद थी, जो माइक्रो वेसल्स मौजूद थी, वो भी कंप्रेस होना शुरू हो जाएगी। जब इतना बड़ा एक बल्कि वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा
तो जो पहले से मौजूद माइक्रो वेसल्स थी वो भी कंप्रेस हो जाएंगी। तीसरी वजह हमारे पास ये हो गई, जब रिगर्गिटेशन के दौरान जब रिगर्गिटेशन हुई थी हमारे पास, पहले लेफ़्ट आर्टरियम ने इसके अंदर ब्लड फ्लो करवा दिया, इतना ब्लड इसके अंदर आ गया, फिर यहाँ से रिगर्गिटेट होकर वापस ब्लड आ गया। अब इतना ज़्यादा ब्लड आ गया जो कि इसकी वाल्व्स को मज़ीद कंप्रेस करेगा और जो माइक्रो वेसल्स थी वो मज़ीद कंप्रेस हो जाएंगी। और चौथी वजह ये है कि जब हमारे पास एओर्टा में ब्लड ही नहीं जा रहा, जब हमारे पास एओर्टा में ब्लड इतना कम जा रहा, रिगर्गिटेशन के दौरान वापस ब्लड आ गया है, स्टीनोसिस के दौरान ब्लड वैसे कम गया है, एओर्टा में हमारे पास जब ब्लड डिलीवरी कम है तो जो हमारी कोरोनरी आर्टरी है वो भी एओर्टा से ही ओरिजिनेट कर रही है, तो कोरोनरी आर्टरीज़ में ब्लड की सप्लाई भी कम हो जाएगी, कोरोनरी आर्टरीज़ में भी ब्लड कम आएगा। जब एओर्टा में ब्लड कम आया था कोरोनरी आर्टरी में भी ब्लड कम आएगा, क्योंकि रिगर्गिटेशन के दौरान ब्लड वापस वेंट्रिकल में चला गया है, कोरोनरी आर्टरी में फिर कम गया है। स्टीनोसिस थी तो ब्लड वैसे ही एओर्टा में कम आया है, जिसकी वजह से कोरोनरी आर्टरी में फिर से ब्लड कम आएगा। तो इसकी वजह से हमारे पास लेफ़्ट वेंट्रिकल का स्कीमें शुरू हो जाएगा और वो आहिस्ता आहिस्ता डाई करना शुरू कर देगा। अब वो इस पैराग्राफ में वही बात कर रहा है कि हमारे पास लेफ़्ट वेंट्रिकल इन वजूहात की वजह से डाई हो गया और इसकी वजह से परमानेंट एडिमा होगा। वो कैसे होगा कि जब हमारे पास जो लेफ़्ट वेंट्रिकल है वो डाई होना शुरू हो गया। अब क्या होगा कि ब्लड इसमें नहीं आएगा, अब ना ये डायलेट हो रहा है ना ये कंट्रैक्ट हो रहा है। अब ब्लड क्या होगा, इस लेफ़्ट आर्टरियम के अंदर ही एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाएगा और इसके अंदर प्रेशर 25 से लेकर 40 मिलीमीटर मरकरी तक इंक्रीज़ कर जाएगा। जब लेफ़्ट आर्टरियम में इतना ब्लड इंक्रीज़ कर जाएगा, लेफ़्ट आर्टरियम में हमारे पास ब्लड कहाँ से आ रहा था, पल्मोनरी वेन से आ रहा था। जब इसके अंदर इतना प्रेशर हो गया तो पल्मोनरी वेन से मज़ीद ब्लड नहीं आएगा और इसके अंदर एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाएगा और ये ब्लड हमारे पास लंग्स तक जाएगा। जब लंग्स तक ब्लड इस पल्मोनरी वेन है इसके ज़रिए, जब ये जो हमारे पास लंग्स है वहाँ पर भी ये ब्लड इस तरह एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाएगा। तो क्या होगा, यहाँ पर ब्लड वेसल्स डायलेट कर जाएंगी। तो क्या होगा कि यहाँ से हमारे पास फ्लूइड रिलीज़ होना शुरू हो जाएगा। फ्लूइड रिलीज़ होगा तो क्या होगा, हमारे पास लंग्स में एडिमा हो जाएगा। और दूसरी वजह जो हमारे पास लंग्स में लिम्फेटिक्स थी वो भी यहाँ पर कंप्रेस हो जाएंगी। इनके डायलेशन की वजह से, ब्लड वेसल के डायलेशन की वजह से ये भी हमारे पास कंप्रेस हो जाएंगी और ये भी इंटरस्टिशियल फ्लूइड को अपने अंदर इनटेक नहीं करेंगी, जिसकी वजह से हमारे पास अल्टीमेटली लंग में एडिमा होना शुरू हो जाएगा। पहले हमने यहाँ पर देखा था एओर्टिक वाल्व की स्टीनोसिस और एओर्टिक रिगर्गिटेशन की वजह से जो सर्कुलेशन में हमारे पास चेंजेस आए थे उनको। अब हम देखेंगे मिट्रल स्टीनोसिस और रिगर्गिटेशन की वजह से जो हमारे पास चेंजेस आ रहे हैं। जो हमारे पास मिट्रल रिगर्गिटेशन है या मिट्रल स्टीनोसिस और रिगर्गिटेशन है, उससे जब हमारे पास मिट्रल स्टीनोसिस होती है तो हमारे पास लेफ़्ट आर्टरियम को एक ज़्यादा फोर्स के साथ यहाँ पर लेफ़्ट वेंट्रिकल में ब्लड को पास करना होता है, क्योंकि यहाँ पर वाल परमानेंटली तकरीबन क्लोज़ हो चुका है। अब जो हमारे पास ये पल्मोनरी आर्टरी है जो यहाँ पर लेफ़्ट आर्टरियम के अंदर ब्लड को लेकर आ रही है, जब इसके अंदर प्रेशर 25 से 40 मिलीमीटर ऑफ मरकरी तक इंक्रीज़ हो गया। अब यहाँ से ब्लड यहाँ से पास होने में उसको मुश्किलात पैदा होंगी, जिसकी वजह से ब्लड इसी में एक्यूमुलेट होना शुरू हो जाएगा और जिसकी वजह से हमने जैसे कि पढ़ा था कि लंग्स में एडिमा होना शुरू हो जाएगा। क्योंकि ये वेसल यहाँ पर डायलेट कर गई। इसकी वजह से क्या होगा कि ये यहाँ से फ्लूइड को इसमें लंग्स में रिलीज़ करना शुरू कर देंगी, जिसकी वजह से क्या होगा, एडिमा हो जाएगा। एडिमा जब यहाँ पर स्वेलिंग हो जाएगी इसके अंदर, लंग्स के अंदर, तो इन वेसल्स को वो क्या करेगा, मज़ीद कंस्ट्रिक्ट कर देगा। तो ये हमारे पास है पल्मोनरी एडिमा ड्यू टू मिट्रल वाल स्टीनोसिस। अब हमारे पास ये जिस तरह जो कि है लेफ़्ट आर्टरियम है, क्योंकि इसको ज़्यादा फोर्स लगानी पड़ रही है या रिगर्गिटेशन के दौरान इसके अंदर ज़्यादा ब्लड आ रहा है, तो या तो ये स्टिफर हो जाएगी या इसका जो डायमीटर है वो इंक्रीज़ हो जाएगा, जैसे कि लेफ़्ट वेंट्रिकल का इंक्रीज़ हुआ था। इसी तरह इसमें भी चेंजेस आ जाएंगे। इसी तरह सेम जो उसमें चेंजेस आई थी वही चेंजेस इसमें आना शुरू हो जाएगी। और
अब वो कह रहा है कि जब हमारे पास मिट्रल वाल्व जब हमारे पास डिजीज़ हो गई तो इससे बॉडी कंपनसेट कैसे करेगी। कंपनसेट ऐसे करेगी कि ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज़ कर दिया जाएगा, किडनी से जो साल्ट्स की और वाटर की एक्सक्रीशन हो रही है उसको कम कर दिया जाएगा, जिसकी वजह से ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज़ होगा। ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज़ होगा तो ज़्यादा वेनस रिटर्न होगा, ज़्यादा कार्डियक आउटपुट होगा तो हमारे पास डिलीवरी भी क्या हो जाएगी, अच्छी हो जाएगी, पूरी तकरीबन ब्लड डिलीवरी हो जाएगी हमारी पूरी बॉडी में। दूसरी वो ये कह रहा है कि जब हमारे पास दूसरी बात ये है कि ये तो हमारे पास ब्लड वॉल्यूम इंक्रीज़ होगा, इसे कंपनसेट कर लिया बॉडी ने। इसकी वजह से जो हमारे पास हमने एक तो पढ़ा था कि हमारे पास एडिमा हो रहा है लंग्स में जब एडिमा हो जाएगा तो क्या होगा कि ये वेसल क्या हो जाएगी, कंस्ट्रिक्ट कर देगा। अल्टीमेटली जो स्वेलिंग है ये इन वाल्व्स को कंप्रेस करेगा और इन वेसल्स को क्या कर देगा, कंस्ट्रिक्ट कर देगा, जिसकी वजह से यहाँ पर प्रेशर बढ़ जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, सिस्टोलिक प्रेशर बढ़ जाएगा। दूसरा जो यहाँ से पल्मोनरी आर्टरी जो हमारे पास थी, पल्मोनरी आर्टरी जो हमारे पास राइट एट्रियम से जो ब्लड लेके जा रही थी, जो हमारे पास ब्लड लेके जा रही थी लंग्स में, उसको अब मज़ीद फ़ोर्स के साथ यहाँ पर ब्लड प्रोवाइड करना पड़ेगा, मज़ीद फ़ोर्स लगाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर एक तो दोनों वेसल्स की कंस्ट्रिक्शन हो चुकी है, दूसरा हमारे पास जो लेफ़्ट आर्टरियम था उसके अंदर ही प्रेशर बढ़ गया, वो भी ब्लड को वापस वो भी इसमें आने से रोक रहा है और वापस पीछे की जानी बैक फ्लो करवा रहा है। तो हमारे पास क्या होगा कि राइट साइड जो है हमारे पास हार्ट की राइट साइड भी है, इसकी भी हाइपरट्रॉफी हो जाएगी, हमारे पास हाइपरट्रॉफी ऑफ राइट साइड भी हो जाएगी, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर राइट वेंट्रिकल प्रेशर वगैरह भी 60 मिलीमीटर HG तक बढ़